गाजर को काटना है, ये ले गंजे, इसको काट कर दिखा। अरे इसको तो मैं 2 मिनट में काट दूंगा। है काट दूं? बोल, मैं काट दूंगा, मैं काट रहा हूँ। ये जय माता दी जय। ये ले, मैं काट दिया। ये ले तो फुल्का निकला। गंजे, इस बोतल को काट कर दिखा। अगर ये काट दी तो वीडियो लाइक करनी पड़ेगी सबको। और ये मैं नहीं काटूंगा, ये मेरी बेटी काट देगी। ये बेटा काट। ये ले मोटे, काट दिया। सबको बोल लाइक कर दे। तू बोले तो ये पनीर भी काट देगी। ये ले बेटा काट दे इसको। जय माता की। ले मोटे, इसको खा लेना घर पे ले जाके।